हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जो है ना ये अलग तरह की वीडियो हम बनाएंगे, जिसमें आपको हम जो है ना इस घोंसले में जो बच्चे हैं वो दिखाएंगे। हमारे पास आज कौन कौन से जो है ना घोंसले में बच्चे हैं और कौन कौन से घोंसले में बच्चे नहीं है। तो आज इसकी वीडियो हम बनाएंगे और आप लोगों को दिखाएंगे कि कौन से घोंसले में बच्चे हैं और कौन से घोंसले में अंडे हैं। तो आज हम जो है ना अपने घोंसलों का दोबारा दौरा करेंगे और चेक करेंगे कि कितने अंडे हैं कि नहीं है, कितने से बच्चे हैं, वो भी आपको दिखाएंगे। तो इंशाल्लाह वीडियो को आप लाजमी आखिर तक देखें ताकि आपको देख सकें कि कौन से घोंसले में बच्चे हैं और कौन से घोंसले में अंडे हैं। तो लाजमी हमारी वीडियो को आखिर तक देखें, अंत तक देखें। तो चले स्टार्ट करते हैं, घोंसलों का दौरा करते हैं कि कौन से में अंडे हैं, कौन से में बच्चे। तो लाजमी आज आपको जो है ना ये दिखाएंगे। इसमें देखते हैं क्या है। इसमें तो फिलहाल जो है ना एक बच्ची बैठा हुआ है, तो इसका तो वो निकल ही नहीं रहा है। तो ये दूसरे वाला चेक करते हैं। दूसरे में 2 अंडे हैं, इसमें 2 अंडे हैं, अभी बच्चा नहीं है। और इसका चेक करते हैं तीसरे का। तो तीसरे में देखते हैं कि इसमें एक ही बच्चा है गालिबन, और ये भी काफ़ी बड़ा हो गया। तो ये दूसरे से अभी नहीं निकालेंगे क्योंकि ये ख़राब हो गए। तो फिलहाल एक ही बच्चा है इस घोंसले में। और यहाँ देखते हैं, चेक करते हैं इसमें कुछ है कि नहीं है। तो इसमें भी कुछ नहीं है, अंडे वगैरह नहीं है, यहाँ पर भी कुछ नहीं है। और तीसरे में चेक करते हैं, इस वाले में भी कुछ नहीं है। और यहाँ पर भी मेरे ख्याल से कुछ ही नहीं होगा। तो यहाँ पर भी कुछ नहीं है। यहाँ इस पर एक अंडा है, एक अंडा इसमें पड़ा हुआ है। और वो जो है ना वो आखिर वाला वो है। और ये लव बर्ड का घोंसला है, इसमें देखते हैं इसमें क्या है। तो ये लव बर्ड वाला घोंसला है। तो इसने काफ़ी जो है ना इसमें तिनके वगैरह जमा किए हुए हैं। तो ये लव बर्ड का घोंसला हो गया, और ये हो गया एक इसका। और ये नहीं निकल रहा है इसमें से मेरे ख्याल में बच्चे हैं, तो ये इसकी प्रोटेक्शन कर रहा है। तो ये नहीं निकल रहा है। बाकी जो है ना आपने देख लिया कि हमारे पास 1-2 घोंसलों में बच्चे हैं, बाकी में नहीं है अभी। तो बाकी भी जो है इंशाल्लाह अंडे देंगे, और आपको फिर वो भी दिखाएंगे कि कौन कौन से जो है ना जोड़ ने अंडे दे दिए और कौन कौन से नहीं दे रहे। तो बाद में वो आपको हम भी वो भी दिखाएंगे, उनकी जो है ना वीडियोस। और आज के लिए बस इतना ही कि हमने आपको दिखा दिया कि कौन से घोंसले में बच्चे और कौन से घोंसले में जो है ना अंडे हैं। तो आपने ख़ुद भी देख लिया। और ये खूबसूरत कॉकटेल का जोड़ा, ये भी अभी जो है ना ब्रीडिंग पे नहीं आया हुआ है। तो ये भी अंडे वगैरह नहीं दे रहा है। तो ये लव बर्ड का जोड़ा है। तो साथ में वो बजीज़ है, वो अंडों के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं, तो बजीज़ भी अंडों के लिए तैयारी कर रहे हैं। अभी तीसरे जोड़े भी अंडों पे बैठेंगे और इंशाल्लाह बच्चे निकालेंगे। लव बर्ड का भी घोंसला आप लोगों ने देख लिया है। तो देखिए, अभी जो है ना बाहर का मौसम है, तो इंशाल्लाह ये सारे जो है ना पैर या ब्रीडिंग पे जाएंगे और अंडे देंगे और बच्चे इंशाल्लाह निकालेंगे। तो अभी चलते हैं, इनके लिए खुराक जो है ना हम डालते हैं, खुराक का सिस्टम करते हैं और इनको जो है ना फीड वगैरह डालते हैं। तो ऐसे जो पुराना बाजरा था वो हमने निकाल दिया है। अब इसमें नया डालेंगे, नया बाजरा इसमें जो है ना हम डालेंगे। अभी जो है ना ये खुराक के लिए फिर नीचे उतरेंगे। आप देख सकेंगे कि ये किस तरह खुराक के ऊपर फिर आते हैं, जो है ना खुराक के लिए नीचे आते हैं। तो ये हमने खुराक इधर इसके लिए रख दिया है। अब ये नीचे आएंगे सारे, और इस तरह ये पानी भी हम चेंज कर लेते हैं। पानी तो हमने चेंज कर लिया। अब ये जो देखिए ये सारे जो है ना खुराक खाने के लिए नीचे आ गए। और देख सकते हैं आप किस तरह जो है ना ये लगे है बाजरे के ऊपर, ये सारे नीचे आ गए। देखिए किस तरह खा रहे हैं। और साथ में ये भी देखिए
ऊपर वाले जो है ना ये मज़े मज़े से सारे जो है ना बाजरा खा रहे हैं। तो आज के लिए हमारी वीडियो यहाँ तक की ही थी, और आगे इंशाल्लाह फिर वीडियो बनाएंगे और आपको दिखाएंगे। तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि आपको इस तरह अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहे।